तो इस वक्त मेरे पास मौजूद है हाई स्पीड और CD70 2020 मॉडल है। आज इसकी हम लोग साउंड चेक करते हैं कि 2 साल के इस्तेमाल के बाद इसका साउंड हमें किस तरह मिलता है। तो इसमें मैं सबसे पहले ये चाबी दे देता हूँ। इसमें हमें यहाँ रेस का ऑप्शन नहीं मिलता क्योंकि ये थोड़ा ओल्ड मॉडल है, इसलिए हमें इसमें रेस का ऑप्शन हमें नहीं मिलता। फिर भी हमेशा की तरह इसको अब मैं स्टार्ट कर देता हूँ। तो रेडी आप लोग, 1 2 3।